असलम दोस्तों अगर पिक्सलैब एप्लीकेशन में भी आप लोग इस तरह के पेपर आर्ट बनाना चाहते हो तो इसका तरीका का जाने को सबसे पहले पिक्सलैब एप्लीकेशन को ओपन कर दीजिए ओपन करने के बाद न्यू टैक्स को डिलीट कर दीजिए डिलेट करने के बाद आपके पास इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा सबसे पहले आप जाइए फ्रॉम गैलरी में फ्रॉम गैलरी में ये पिक सेलेक्ट कीजिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर न्यू टेक्स आइए नेम में अपना जो लिखना है वो लिख दीजिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जेड डेट्स एन टैक्स फॉन्ट और कलर चेंज करना पड़ेगा फॉन्ट तो यहाँ पर आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं फॉन्ट सेलेक्ट करने के बाद इसको ओके करें सेलेक्ट ओके।, ओके ओके करने के बाद ये इसको थोड़ा सा रोटेट करें रोटेट करने के बाद फिर साइज अपने मर्ज़ी से एडजस्ट करें साइज़ एडजस्ट करने के बाद दूसरा पिक ले लीजिए जो भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा इस वजह से एडजस्ट करके ओके कर देंगे ओके करने के बाद इसको यहाँ पर लगाइए नहीं लगा रहा हूँ लगाने के बाद इसको लॉक करना पड़ेगा ताकि ये हिले नहीं लाख लगा लाख लगाने के बाद फिर टेक्स्ट को फ्रंट पर लाना पड़ेगा तो यहाँ पर क्लिक करें फ्रंट पर आ जाएगा फ्रंट पर आ जाने के बाद इस दोनों को मर्ज करना पड़ेगा नये पर क्लिक करके इन दोनों को मर्ज कर दीजिए। जैसे ये दोनों मर्ज हो जाते हैं इसको यहाँ पर मर्ज कर देते हैं ओके okay, मर्ज, मर्ज मर्ज हो जाने के बाद फिर यहाँ पर आइए इ रेस कलर इरेस कलर को ऑन करते ही वाइट कलर रिमूव हो जाएगा इसको थोड़ा सा बढ़ा दीजिए ताकि सी सी रिमूव हो जाए फिर जो जा एम्बोज में एम्बोज़ को ऑन करें ये मसला अगर आता है तो यहाँ पर आइए साइज़ में साइज़ को थोड़ा बड़ा या छोटा कर लीजिए तो ये मसला खुद बहुत निकल जाएगा साइट को एडजस्ट करने के बाद वापस आए एम्बोज में एम्बोज में यहाँ पर ऐसे कुछ सेटिंग करना पड़ेगा यहाँ पर मैं जो सेटिंग कर रहा हूँ वैसे कर लीजिए बस क्यों वाले को बहुत कम कर दीजिए चार या पांच रुप दीजिए बस काफी है यहाँ पर शेयर हो दे देंगे शेयरों की स्टार आ जाएगी पर शेयरों देने के बाद यहाँ पर और दूसरा ऑप्शन पर क्लिक करें रेडियस एक्स और वाई इसको भी देख लीजिए फिर यहाँ पर थ्री डी थ्री डी ऑन करें ऑन करने के बाद इसको कम करें एक या दो पर लाएन कर लीजिए जाने के बाद एक दो इमोजेस लगा देंगे। तो के लिए एक्शन तो पर एक एक पर क्लिक करना पड़ेगा टेक्स्ट टेक्स में टेक्स्ट में यहाँ पर कोई देने देता हूँ इसको भी ऐसे ही एडिट करना है एडिट करने के लिए यहाँ पर तो यहाँ पर दरमियान में दरमियान में यहाँ थोड़ा तो बड़ा कर दीजिए तो एम्बॉज में जाने के बाद वो पुराना वाला सेटिंग दोबारा करें इस तरह के बाद शेडो लगाएं फिर रेडियस लगाएं इस सबको लगाने के बाद को को रहने दीजिए इसका साइज चेंज करें साइज चेंज करने के बाद इसकी कॉपी ले लेते हैं कॉपी ली और यहाँ पर बीच में यहाँ पर देख लिया है आने के बाद ये रेडी और डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करके इसको अल्ट्रा में सेव कर सकते हैं